तो आज मैं आपको बताऊंगा कि बुलेट का साइलेंसर चेंज कैसे करते हैं एक्चुअली। ये लगी हुई है फ्री फ्लो बैंड पाइप है, एल बैंड है सिलमैन का, फ्री फ्लो है। ठीक है, आगे से ब्राउन होगा आपको पता लग जाएगा। और पीछे जो है ये किक वाले BS6 का साइलेंसर लगा हुआ है, इसका अपना ओरिजिनल नहीं है। ये किक वाले BS6 का साइलेंसर है जो कि फ्री फ्लो के ऊपर एकदम फिट हो जाता है। तो मैंने ये जुगाड़ किया हुआ है वैसे बेसिकली कि जब भी मतलब साइलेंट करना हो तो ये वाला लगा के साइलेंट हो जाता है, बैंड उतारने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और वो वहाँ पे पड़ा हुआ है मिनी पंजाब। तो इसकी मैं आपको पहले आवाज़ सुनाता हूँ कि पूरा साइलेंट होता है कि नहीं। बिल्कुल कोई साउंड नहीं आ रहा, कोई साउंड नहीं आ रही, सिर्फ इंजन की नॉइस है, सिर्फ इंजन की नॉइस है। बिल्कुल जीरो साउंड हो जाती है फ्री फ्लो बैंड पाइप के साथ। पीछे सिर्फ साइलेंसर लगा है BS6 का, किक वाले मॉडल का। अभी इसको उतार के दिखाता हूँ। उतारने के लिए बस ये नट लूज करना और ये नट खोलना। ये वाला वैसे डमी लगा हुआ, इसको मैंने अटैच नहीं किया, तो दो नट खोल के ये उतर जाएगा आराम से। 2 मिनट का काम है और इसको भी उतार के दिखाता हूँ। इसको उतारने के लिए सिर्फ दो चीज़ें चाहिए, 12 नंबर की गोटी और 12 नंबर की चाबी, जो कि है ये 12 नंबर की, ये 12 नंबर की चाबी। ये गैस उतर चुका है और ये है फ्री फ्लो साइलेंसर। अभी इसकी आवाज़ सुनाता हूँ आपको फ्री फ्लो साइलेंसर की। फ्लो बैंड पाइप एक्चुअली सिलमैन की ये बैंड पाइप लगी हुई है, तो इसकी साउंड दिखाता हूँ। पूरी लाउड है, बहुत लाउड है, पटाखे मारता है। तो अभी ढोलकी फिट करते हैं मिनी पंजाब, फिर उसकी साउंड सुनाते हैं। ढोलकी के लिए भी बस 12 नंबर का नट बोल्ट और एक 10 नंबर का ये चाहिए, टी चाहिए, जिसकी ये होता है नट इसका 10 नंबर का। तो ये 10 नंबर का चाहिए अपन को। मिनी पंजाब भाई लग चुका है। मिनी पंजाब में ना मैंने इधर रबड़ लगा रखी है। रबड़ से ना थोड़ी साउंड थोड़ी सी हैवी होती है, बिना रबड़ के थोड़ी पिच हाई हो जाती है, रबड़ के साथ थोड़ी पिच लो हो जाती है। तो मतलब थोड़ा सा हैवी ठंपा आता है। अगर हम लाइक क्रूज़ कर रहे हैं रोड पे तो रबड़ के साथ आवाज़ बहुत अच्छी आती है, लाउड आती है थोड़ी सी, बिना रबड़ के थोड़ी डिम आती है। अभी आपको साउंड सुनाते हैं।